बच्चों, आज हम आपको सुनाएंगे सोनल नाम की एक सुनहरी चिड़िया की कहानी। सोनल नाम की एक सुनहरी चिड़िया थी। सब उसे बहुत ही प्यार करते थे। एक बार वह ऊंचे आसमान में चली गई। सोनल जोर से चीखी, उई माँ, बचाओ बचाओ बचाओ। वह सूरज की गर्मी से सोनल का सुनहरा शरीर झुलस गया। उसके सुनहरे पंख काले पड़ गए। वह गुमसुम और अकेली रहने लगी। अब वह बस गाती रहती। उसकी आवाज ने सबका मन जीत लिया। सोनल अपनी आवाज के कारण ही पहचानी जाने लगी। कहा जाता है कि सोनल नाम की चिड़िया ही कोयल बन गई। कैसी